हेलो एवरीबॉडी, मैं हूँ डॉक्टर शायंतिका एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो अब मैं फिर से आपके लिए एक और होम्योपैथी मेडिसिन लेकर आई हूँ जिसका नाम है अर्जेंटम मेटेलिकम। तो दिस इज़ अ प्योर सिल्वर जो कि मेटल है। तो कॉमन नेम में इसको सिल्वर बोला जा रहा है एंड इसका जो फैमिली है ऑब्वियसली दिस इज़ अ मेटल। तो चलिए फिर हम इसके स्पेयर ऑफ एक्शन के बारे में जानते हैं, मतलब कि ये मेडिसिन कौन कौन से सिस्टम और ऑर्गन्स पे काम करता है। तो ये काम करता है नोज, थ्रोट, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एंड मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो अभी हम इसके मेंटल सिम्टम पे चलते हैं। जैसे कि हम हमारे ह्यूमन सोसाइटी में सिल्वर को, मतलब कि चांदी को, हम एक शो पीस या फिर एक शोई, एक शाइनी मेटल के नाम से माना जाता है। तो वैसे ही ये जो है जो पर्सन है अर्जेंटम मेटेलिकम जो रहते हैं पर्सन, उनका मेंटल सिम्टम्स भी वैसे ही रहते हैं। लाइक वो बहुत शोई नेचर, शोई काइंड ऑफ नेचर के रहते हैं एंड ये बहुत इंटेलेक्चुअल होते हैं। इनके जो आइडियाज़ हैं ये बहुत ज़्यादा क्लियर एंड परफेक्ट रहते हैं। ये अपना जो फीलिंग्स रहते हैं, जो भी उनको एक्सप्रेस करना होता है वो थ्रू कोई भी सिंगिंग हो या स्पीच हो, पब्लिक स्पीच हो, तो ये सब चीज़ों के थ्रू से वो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हैं। इवन अपने आप को डिफेंड भी कर पाते हैं थ्रू इनके जो वर्ड्स होते हैं, कुछ भी स्पीच है, कुछ भी बोल के, है ना। ये इवन ऐसा भी है कि ये बहुत अच्छे से कन्विंस भी कर लेते हैं लोगों को एंड बहुत अच्छे से अपने आप को डिफेंड कर पाते हैं बातों से एंड अपने आप को भी एंड दूसरों के लिए भी डिफेंड कर सकते हैं, फाइट कर सकते हैं ये बहुत अच्छे से। इनके जो वर्ड्स हैं बहुत ज़्यादा लाइक बहुत हार्ड भी रहते हैं जब किसी से अगर फाइट कर रहे हैं तो। अर्जेंटम मेटेलिकम के जो स्पेशली जैसे अगर कोई बच्चा है तो उनके पेरेंट्स जो हैं उनको जैसे बहुत फोर्स करते हैं, मान के चलिए कि अगर कुछ फोर्स किया जा रहा है उनको कि तुम अपना टैलेंट शो करो, तुम सिंगिंग करो या पब्लिक स्पीकिंग, ऐसा कोई स्पीच दो। तो इसमें ऐसा होता है कि जो अर्जेंटम के बच्चे होते हैं ना, अपने पेरेंट्स के एक्सपेक्टेशन को मेंटेन रखने के लिए ये कोशिश करते हैं, पर ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए ये मेंटेन नहीं कर सकते। तो जिसके वजह से जब इनको फील होता है कि ये लिमिट क्रॉस हो रहा है या फिर जैसे अब उनके पेरेंट्स अगर बहुत ज़्यादा फोर्स करने लग गए हैं तो फिर इनका जो एंगर है वो बहुत ज़्यादा निकल के आते हैं। बहुत इरिटेबल काइंड ऑफ नेचर भी रहता है इनके अंदर। और वो एंगर के कारण जो इनका माइंड जब एग्जॉस्ट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा एंगर या फिर बहुत ज़्यादा इरिटेबल हो जाते हैं, तब इनको बहुत सारे सिम्टम्स आते हैं जो कि थ्रोट एंड नोज के रिलेटेड, जैसे कफ हो गया और कुछ और बहुत सारे चीज़ें हैं। तो ये थे हमारे मेंटल सिम्टम्स ऑफ अर्जेंटम मेटेलिकम के बारे में। तो अभी हम चलते हैं इसके डिजीज सिम्टम पे। तो डिजीज सिम्टम में ऐसा है कि पहले अगर हम चलेंगे इनके नोज एंड थ्रोट पे, तो इनको ऐसा है दैट कफ रहते हैं बहुत ज़्यादा इनके अंदर। जैसे कि मैंने इससे पहले भी बताया कि अगर इनका मेंटली अगर ये एग्जॉस्ट हो जा रहे हैं या फिर मेंटली अगर थोड़ा इरिटेट हो गए हैं या फिर एंगर इनके अंदर आ गया है तो इनको कफ के सिम्टम दिखने को मिलेंगे। होर्सनेस ऑफ वॉइस भी हो जाते हैं इनको, कई बार लॉस ऑफ वॉइस भी हो जाते हैं कई बार। जैसे बहुत सारे प्रोफेशनल सिंगर्स जो होते हैं, प्रोफेशनल जो पब्लिक स्पीकर होते हैं, या फिर जैसे बच्चों में अगर देखा जाए तो पढ़ाई करते हैं, बहुत लाउडली बोल के पढ़ाई करते हैं, तो ऐसे कंडीशन में इनका जो वॉइस है वो होर्सनेस हो सकता है इधर, या फिर और बहुत बार ऐसा है कुछ कंडीशन, कुछ ऐसे पेशेंट्स भी हैं जिनमें कि वॉइस लॉस भी हो जाता है। तो ये है। देन स्नीजिंग के कंप्लेंट्स भी इनके अंदर होता है, कोराइजा के कंप्लेंट्स होते हैं। अगर ये हंस रहे हैं तो भी लाइक इनको कफ एकदम तुरंत आ जाएंगे, कुछ बोल रहे हैं या फिर कुछ सिंगिंग कर रहे हैं तो भी इनको कफ आ जाएंगे। तो ऐसा इनका थ्रोट एंड नोज का सिम्टम्स है।
देन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे चलेंगे, तो इसमें ऐसा है कि प्रोलैप्स ऑफ यूट्रस हो गया, या फिर लेफ्ट साइडेड ओवरी में अगर पेन हो रहा है, या फिर कोई भी हेमोरेजिक कंडीशन है, तो इसमें बहुत अच्छा काम करता है अर्जेंटम मेटालिकम। देन हम अगर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे चलेंगे, तो वहाँ ऐसा है कि एट्रोफी ऑफ पेनिस, जो कि डिक्रीज साइज ऑफ पेनिस बोला जाता है, तो एट्रोफी के कंडीशन में भी काम करता है। टेस्टिकल्स में अगर पेन है तो भी इसमें अर्जेंटम मेटालिकम बहुत काम करता है। तो ये सारे थे हमारे डिजीज सिम्टम के बारे में। तो नेक्स्ट हम चलते हैं इसके मोडेलिटीज़ में। मोडेलिटीज़ में वही है कि जो एग्रावेशन इनका होता है वो वही सिंगिंग के कारण, या फिर जैसे ज़्यादा ज़ोर से कुछ बोल रहे हैं, पब्लिक स्पीकिंग कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं लाउडली, तो ये सारी चीज़ों से इनको एग्रावेशन होता है। या फिर बहुत ज़्यादा मेंटली एग्जर्शन हो गया, इरिटेट हो गए हैं, एंगर बहुत ज़्यादा हो गया है, तो इनके जो सिम्टम्स हैं वो एग्रावेशन होता है। देन एमिलोरेशन में अगर देखा जाए तो ये बहुत शांत होके अपना अच्छे से रेस्ट ले रहे हैं, तो इनको अच्छा लगता है, थोड़ा एमिलोरेट होता है इनका सिम्टम, थोड़ा उनको रिलीफ लगते हैं सारे सिम्टम से। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा अर्जेंटम मेटालिकम के बारे में, मैंने सारा चीज़ कवर कर लिया है। तो आज के लिए इतना ही है, हम मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो पे एक नया टॉपिक लेकर के। तो तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू एंड कीप लर्निंग।